ये चीज तुमने इंटरनेट पे आजकल बहुत ही ज्यादा देखी होगी। कोई भी रैंडम आदमी ये चीज लेके किसी के भी सर में घुसा देता है एंड उसके बाद वो सामने वाला कुछ ऐसा रिएक्ट करता है। वैसे इस चीज को बोलते हैं हेड स्कैल्प मसाजर। इसकी प्राइस तुम्हें अमेज़न पे अराउंड 60 रुपीज देखने को मिलती है। तो ये चीज सच में यूजफुल है या फिर नहीं है? सबसे पहले अगर तुम इसको अपने सर में खुद घुसाओगे तो तुम्हें कुछ भी फील नहीं होगा। तुम्हें एक दूसरा बंदा चाहिए जो तुम्हारे सर के अंदर इसे घुसा है एंड उसके बाद तुम्हें थोड़ा बहुत अच्छा फील होगा एंड थोड़ी बहुत गुदगुदी होगी। एंड ये चीज सच में काफी ज्यादा डेंजरस भी है। मान लो अगर इसके ऊपर वाली ये चीज निकल जाए, अगर कोई सामने वाला प्रैंक करने के चक्कर में तुम्हारे सिर के अंदर इसे घुसा दे, तुम्हें कहीं और जगह पे जाना पड़ेगा।